वेलकम लर्नर, आई एम डॉक्टर आशुतोष कुमार भट्ट, एसोसिएट प्रोफेसर, स्कूल ऑफ कंप्यूटर साइंस एंड आईटी, उत्तराखंड ओपन यूनिवर्सिटी हल्द्वानी. आई होप द टॉपिक डिस्कस टुडे विल डेफिनेटली बेनिफिट यू. अबाउट क्लाइंट सर्वर मॉडल इन प्रीवियस क्लास ऑल्सो. सो सी इन दिस प्रोग्राम, इन दिस डायग्राम, दिस इज एंटायर J2E आर्किटेक्चर एंड वेयर आई वॉन्ट टू एक्सप्लेन यू कि what is the use of JSP in this entire client J2E architecture. So you can see here client side presentation and then server side presentation and then server side business logic and finally enterprise information system. So we have web tier and EJB tier. So you can understand by this diagram that JSP is here. So when we write the client side code, when we connect the client with the server, then we interface with the JSP. So the JSP is used in web server for web programming, for web server development, as well as servlet is also used for server side presentation and the development of the web server program. So this it plays a very important role in J2E architecture. However, EJB is used in between database and JSP. So EJB is also very important. So but it's used for the data hiding and data security. So we will discuss about EJB also in coming lecture. And this is database tier. The final tier is database tier. And in client side we will use HTML, Java Applet, JavaScript, VBScript, and lots of other scripting languages in client-side presentation. So this is entire architecture, and you can see here how JSP is important for entire architecture. So ये जो हमारा course है, इस course में JSP जो है entire architecture का एक part है जिसमें हम इसको use करते हैं. Java Server Pages and it is in web tier. So now see the another program. So this is the program where we are using JSP colon include, and again we are using JSP colon include. So these are the standard action like JSP colon include, JSP colon forward, JSP colon use bean for Java bean, and JSP colon set property, it is also for Java bean, and JSP colon get property is also the part of Java bean, and for passing parameter and for plugin it is used for applet. So these tags are also used in JSP. So we have already studied that percentage at the rate for page import, and percentage exclamation for variable declaration, and percentage equal sign for output for printing any value of any variable, and only percentage for processing statement. And इन सब के अलावा, इन चारों के अलावा, we have these standard action keywords. So we can use in these action keywords. So by the example, I can explain you. The include means JSP include means we are including any other file in this page. Other file in this page. So first is JSP include. So this this statement is here. So we have written here JSP full colon include and page and the name of the file. We have written here include first file. The program is started by HTML, then head, then title. Title is closed here and head is also closed here. And inside body we have written here this text include the first file, and then we have written this statement JSP colon include page power of 2 JSP. And then we have written here br. This is page break, and it will open next page. And in second line we have written here include second file JSP colon include page and order form dot JSP. So this is the first program and this is the second program. So with main window, main program, we are attaching two more program by this slide you can see. तो इस तरह से हम जो है एक प्रोग्राम से दो अलग अलग प्रोग्राम को हम कनेक्ट कर सकते हैं एक प्रोग्राम के साथ. तो ए जे एस पी कोड डेट मैनेज
a request and include the output of other JSP program. So the power of two JSP, we have already discussed about this program. You can see this program. This is power of two dot JSP. So the first include statement, in first include statement, we have written here power of two JSP. So this program is here. So you can see this program where we are finding power of two. Power of 2. I is the variable. We have the for loop of I up to 10, and one by one we are getting the power of 2. 2 to the power 0, and next time 2 to the power 1, 2 to the power 2, 2 to the power 3, 2 to the power 4. This way up to it will execute up to 9. So we are starting from I equals to 0 and it will be up to 9. Less than 10 hai to up to 9 tak ye chalta rahega. We have written here page import power java dot language dot star, because this math function is inside this language lag package, and we have written here percentage exclamation integer I. So this is the program, the program we have already discussed in previous classes. This is the first program, power of 2, and the second program is order form dot jsp. So this is order form dot jsp, order form dot jsp, jsp code that has table containing item price, quantity and total price. Here the program which express how to write array data into table. So this is the program. We have started by HTML, then head, then title. Title is closed, head is closed. Then we have started body, heading 1, its align is center, and order form is heading, and h1 is closed here. So we have written here a string item, and there are three items: toaster, cd and pen drive, and double price. Price is also array, and we have three prices accordingly. These items, we have three prices and their quantity also, integer quantity 2, 9 and 20. So we have started from here, this JSP code, and it is closed here. So percentage exclamation, this is the set of three variable declaration statement. So we have written here again, we have started the table align center, and background color is yellow. Then we have started here table, and this is the heading of table. And then in next page we have for loop, because we have three items, so we are taking here a for loop of three, and we are starting this for loop. Then we are writing here tr and table row, and inside this table row we have four table data, and inside the table data we are printing zero position of item, zero position of price, and zero position of quantity, and then price multiply quantity. And next time in next loop we will have I equals to 1, because I will be I equals to I plus 1. So it will be one position of item, and it is closed here. The for loop is closed here, and table is closed, body is closed, and HTML is closed here. So these are two programs which are the part of this main program, because in this main program we have written here JSP include page and power of 2 dot JSP. And the second file which is attached in this JSP file, in JSP include page, include then space then page, order form dot JSP. So this is the program of include page. Now you can see another program where we can write here forward page also. So we can move it to the next page. So here in this case we can also include two different files. We have written the program by, we have started the program by HTML, then head portion, then title portion. Title is closed here, head is closed here, we have started body here, body is closed here, and inside this body we have written this JSP code, and it is started from here. So we have written here if math.random, random function, you know very well about the random function. If it is greater than 5, then it will execute JSP colon forward page. So this statement, this is the processing statement, and this up to this curly bracket, and then we are writing here JSP forward page. So the JSP colon forward page, for this we don't have to write here percentage sign.
इसके लिए परसेंटेज साइन की जरूरत नहीं पड़ती यहाँ पे। एंड फिबोनैकी कंप्यूटेशन डॉट जे एस पी द नेम ऑफ फाइल इफ रैंडम विल डिस्प्ले द वैल्यू इट विल रिटर्न द वैल्यू ग्रेटर देन फाइव देन द प्रोग्राम विल रन दिस स्टेटमेंट एंड द फॉरवर्ड पेज मीन्स नेक्स्ट पेज विल बी फिबोनैकी कंप्यूटेशन डॉट जे एस पी और अदरवाइज सो इट विल बी क्लोज हियर एंड देन विल राइट हियर लेस देन परसेंटेज साइन एल्स एंड कर्ली ब्रैकेट स्टार्ट ऑफ कर्ली ब्रैकेट तो इट विल बी क्लोज हियर अगेन विल राइट द जे एस पी फॉरवर्ड पेज स्टेटमेंट। तो यहाँ पर आप देखें कि जो एल्स है ये प्रोसेस का इस पार्ट है दिस इज पार्ट ऑफ कंप्यूटेशन सो वी हैव रिटन एल्स वी हैव फिक्स्ड एक्स एल्स इन एल्स एंड ब्रैकेट इनसाइड दिस परसेंटेज बट जीएसपी डॉट फॉरवर्ड पेज विल नॉट बी फिक्स्ड इनसाइड द परसेंटेज कैरेक्टर। तो इस केस में यहाँ पे परसेंटेज कैरेक्टर नहीं आएगा डायरेक्टली विल राइट हियर लेस देन जीएसपी फॉरवर्ड पेज फैक्टोरियल कंप्यूटेशन डॉट जीएसपी and this is closed here and the curly bracket of if will be closed here not no else ka jo curly bracket hai wo yahan close ho gaya aur iska jo curly bracket hai it should be closed here yahan pe hona chahiye yahan pe ek mistake hai yahan pe ye iska curly bracket yahan pehle else se pehle curly bracket close hona chahiye fir uske else start karne ke baad tab iska curly bracket start hogi yahan pe close ho raha hai so we will be closing your body and then html तो इस तरह से ये दूसरा प्रोग्राम है फॉरवर्ड पेज का तो इसमें हम फॉरवर्ड कर रहे हैं रिक्वेस्ट को सो दिस इज फिबोनैकी सीरीज जनरेशन प्रोग्राम वी ऑलरेडी एक्सप्लेन आई हैव ऑलरेडी एक्सप्लेन दिस प्रोग्राम वेयर वी आर कैलकुलेटिंग फिबोनैकी नंबर एंड वी हैव टेकन वन एरे FIB एरे its size is undefined size is not defined here and then we are writing here fib equals to new integer 20 we are calculating fibonacci series up to 20 so fib 0 equals to 0 fib 1 equals to 1 so it will be less than 20 so fib I equals to fib I minus 1 plus I minus 2 suppose initially I equals to 2 then it will be 2 minus 1 1 and 2 minus 2 0 so it means 1 position of FIB plus 0 position of FIB we are adding these two value and then we are calculating FIB 2 तो पिछली दो वैल्यू को ऐड करके हम नई वैल्यू कैलकुलेट करते हैं फिबोनैकी जनरेट करने के लिए तो यहाँ पे वी हैव क्लोज्ड हियर दिस स्टेटमेंट एंड देन वी आर राइटिंग हियर नंबर इन बोल्ड फेस एंड देन वी आर प्रिंटिंग द एफ आई बी इसकी वैल्यू को हम प्रिंट कर देंगे टू से स्टार्ट करेंगे एफ आई बी टू पोजिशन विल बी प्रिंटेड जो टू की वैल्यू कितनी होगी वन होगी एफ आई बी टू पे और इसको देन वी आर राइटिंग हियर बी आर टैग देन वी आर क्लोजिंग द फॉर लूप तो दिस इज द प्रोग्राम ऑफ फैक्टोरियल नाउ सी द अनदर प्रोग्राम दैट इज सॉरी द प्रीवियस वन इज If you want series and next one is Fibonacci series factorial program because we have written here first program is Fibonacci series and second program is factorial computation program so that now I am coming on factorial computation program so this is the program to calculate factorial of any number so in this program this program is little bit complex because we are calculating the factorial of all value up to 20 so we have given here array of 20 you can see in this program this is array of 20 and we are calculating the factorial of each number from starting from 0 to 20 so this is the html then heading portion title is closed here head is closed here body background color is purple text color is white and the output will be displayed on center so we have declared here long number this is number array and its type is long integer and percentage x by percentage exclamation we are declaring here the variable then we are writing here one more array that is factorial array and this is also blank and its data type is in long integer long
and INGR to integer variable, so which will be used for looping. So this is a declaration station statement. We have started this declaration statement by this sign and we have closed here. Its color is blue color mein maine isko diya hua hai. Now in red color we are writing the program. So number equals to new long 20 and factorial equals to new long 20. So we have written here number and factorial. We have assigned the memory to number variable as well as factorial variable. So 0 position of number is 1 and 1 position of number is 1 again. तो जीरो का फैक्टोरियल हमेशा अगर जीरो वैल्यू है तो उसका फैक्टोरियल जीरो और वन ही होगा और वन का भी ये होगा. तो इस तरह से हम इसको कैलकुलेट करते हैं. सो वी हैव रिटन हियर फॉर लूप एंड इनसाइड दिस फॉर लूप वी आर इनिशियलाइजिंग नंबर बाय आई. सो इनिशियली जीरो आई द वैल्यू ऑफ आई इज जीरो. सो नंबर जीरो इक्वल्स टू जीरो, नंबर वन इक्वल्स टू वन, नंबर टू इक्वल्स टू टू, नंबर थ्री इक्वल्स टू थ्री, इस तरह से ये अप टू 19 जाएगा. तो हर एक पोजीशन पे नंबर की वैल्यू हमारी नेचुरल नंबर हमारे स्टोर होते जाएंगे. नाउ सी अनदर लूप. अगेन इन दिस लूप दिस इज द लूप ऑफ आई फ्रॉम 0 टू 20, 0 से लेकर के 19 तक ये लूप रन करेगा हमारा. एंड वी आर इनिशियलाइजिंग ईच फैक्टोरियल वैल्यू बाय 1. 0 से लेके 19 तक यानी कि हमारे 20 फैक्टोरियल वैल्यू, हमारी हर एक वैल्यू इनिशियलाइज होगी 1 से. शुरुआत में हम इसको 1 से इनिशियलाइज कर देंगे. देन वी आर राइटिंग हियर अनदर फॉर लूप. ये 20 का फॉर लूप है. तो आई विल रिप्रेजेंट द फर्स्ट पोजिशन. तो यहाँ पे हम इसके अंदर अगेन वी आर राइटिंग वन मोर फॉर लूप. दिस इज द फॉर लूप ऑफ जे. तो हम यहाँ पे क्या करेंगे कि हम पहले 0 पोजिशन पे जो 0 पोजिशन है उसका फैक्टोरियल कैलकुलेट करेंगे और ये फॉर्मूला हम यहाँ पे यूज कर रहे हैं. फिर 1 के लिए करेंगे, फिर 2 के लिए करेंगे, फिर 3 के लिए. अगर सपोज यहाँ पे हम i इक्वल्स टू 3 पे जाते हैं, सपोज i इज 3 एंड देन वी आर वी विल इंटर हियर इन दिस फॉर लूप एंड j इक्वल्स टू 0 एंड i इज 3. i 3 है और j क्या है, 0 है. तो ये लूप 0 से 3 तक लेस देन इक्वल टू, तो 4 टाइम ये एग्जीक्यूट होगा क्योंकि लेस देन इक्वल टू लिखा हुआ है. तो 3 तक ये जाएगा. तो फैक्टोरियल ऑलरेडी इनिशियलाइज है कितने से, 1 से इनिशियलाइज है. फैक्टोरियल आई, फैक्टोरियल आई मत मीन्स क्या है कि फैक्टोरियल 3, यहाँ पे आई की वैल्यू 3 है. तो थर्ड वाला जो वैल्यू है, थर्ड वाली पोजिशन फैक्टोरियल की, वो इनिशियली क्या थी, 1 थी. सारे इन 1 पे इनिशियलाइज कर दिए. तो नाउ 1 इंटू 1 फैक्टोरियल की आई पोजिशन पे 1 है और फैक्टोरियल की और नंबर की जे पोजीशन पे, जे मीन्स 0 पोजीशन पे, 0 पोजीशन पे हमारा वैल्यू हमारी आ जाएगी यहाँ पे 0, जे जे इज 0. तो 1 इंटू 0 इक्वल्स टू 0 फैक्टोरियल की आई पोजीशन पे, अब 0 आ जाएगा. अगली बार यहाँ पे जे प्लस 1 होना चाहिए, अकॉर्डिंगली आप चेंज कर लीजिएगा इसको, क्योंकि 0 से मल्टीप्लाई करेंगे देन इट विल बी 0, तो 0 ही आता रहेगा. सो यू हैव टू चेंज इट राइट हियर जे प्लस 1. तो जे प्लस 1 हो जाएगा. तो 2 इंटू 1 1 फैक्टोरियल में 1 आ जाएगा. नेक्स्ट टाइम जे विल बी 2. सो वील राइट हियर, पहली बार में हमारा 1 था मल्टीप्लाई करने के बाद, तो 1 इंटू 2 जे की 2 पोजिशन पे कितना आ रहा है, 2 वैल्यू है, तो 1 इंटू 2. फिर उसके बाद थर्ड टाइम में ये 3, जब जे की वैल्यू 3 होती है तब भी लूप चलेगा. तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, 2 इंटू 3 इक्वल्स टू 6, 6 इट विल डिस्प्ले, इट विल हैव 6 वैल्यू फैक्टोरियल की आई पोजिशन पे, 6 आ जाएगा. आई मीन्स थर्ड पोजिशन पे 6 आ जाएगा. तो फिर हम नेक्स्ट फॉर लूप में, इन दिस फॉर लूप वी विल डिस्प्ले द वैल्यू ऑफ फैक्टोरियल. तो यहाँ पे हम फैक्टोरियल की वैल्यू को डिस्प्ले करा देंगे. दिस ये 20 का लूप है तो हम इसको डिस्प्ले करा देंगे इस तरह से. सो दिस इज द प्रोग्राम ऑफ फॉरवर्ड पेज, जेएसपी कोलन फॉरवर्ड पेज. नाउ द मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रोग्राम ऑफ दिस लेक्चर, दिस इज क्लाइंट सर्वर कनेक्टिविटी प्रोग्राम. सो वी हैव दिस प्रोग्राम, क्लाइंट प्रोग्राम. So when we start the program, basically we
provide username and password. In every software, when we start the processing, then we write the username and password. हमेशा हम username और password लिखते हैं. जैसे ही username और password हम उसमें देते हैं, तो sign in करने पे हमारा login open होता है और हम server पे enter कर जाते हैं, and then page open हो जाता है और उस page पे हम कोई भी process कर सकते हैं. तो इस process को मैं explain कर रहा हूँ यहाँ पे. तो I have given here a simple program where we are calculating sum of two number. So this is client program, means ये program हमारा client machine से run होगा और फिर हम link करेंगे server से. So see this program, कि we have started by HTML, then head portion, head is blank, then body, then we have written here enter two number and click calculate button. So we have written here message in paragraph enter two number and click calculate button. पहले हम दो नंबर लिखेंगे, उसके बाद कैलकुलेट बटन पे हमें क्लिक करना है. एंड देन वी हैव दिस फॉर्म. अब हम फॉर्म पे आ जाते हैं. फॉर्म आपने HTML में पढ़े होंगे. सो इन दिस फॉर्म वी हैव रिटन हियर फॉर्म एक्शन इक्वल्स टू कैलकुलेटर डॉट जीएसपी एंड मेथड गेट. सो एक्शन और मेथड, इसको मैं अभी एक्सप्लेन करता हूँ. पहले हम नीचे आते हैं इसमें. इनपुट टाइप टैक्स नेम वैल्यू वन, इनपुट टाइप टैक्स अगेन नेम वैल्यू टू. तो ये दिस लाइन इज फॉर दिस फर्स्ट टैक्स बॉक्स एंड सेकेंड लाइन विल बी फॉर सेकेंड टैक्स बॉक्स. और बी आर लिखा है, तो हम जैसे यहाँ पे पहुँचते हैं तो नेक्स्ट लाइन पे आकर के दूसरा टैक्स बॉक्स आएगा. अगर बी आर नहीं लिखेंगे तो अगला टैक्स बॉक्स भी इसी लाइन पे पैरेलल में यहाँ पे आ जाएगा. सो दीज आर टू टैक्स बॉक्स एंड वी हैव वन सबमिट बटन. इनपुट टाइप सबमिट, नेम कैलकुलेट एंड वैल्यू कैलकुलेट, इट्स वेरिएबल नेम इज कैलकुलेट एंड इट्स कैप्शन. दिस वैल्यू रिप्रेजेंट द कैप्शन ऑफ दिस बटन. तो इस बटन के ऊपर जो लिखा हुआ है इसको हम बोलते हैं कैप्शन. तो वैल्यू इक्वल्स टू कैलकुलेट, तो यहाँ पे कैलकुलेट आ जाएगा, कैप्शन कैलकुलेट आ जाएगा. तो क्या होता है कि व्हेन वी हैव रिटन हियर, व्हेन वी हैव रिटन हियर सबमिट बटन, मतलब जब हम सबमिट बटन पे क्लिक करते हैं, तो ये हमने यहाँ पे सबमिट बटन लिखा हुआ है. एंड व्हेन वी क्लिक ऑन दिस सबमिट बटन, एज वी क्लिक ऑन दिस सबमिट बटन, द एक्शन विल बी परफॉर्म. जैसे ही इस पे कैलकुलेट पे क्लिक करेंगे, बिकॉज दिस इज सबमिट बटन एंड इट्स कैप्शन इज कैलकुलेट, एज वी प्रेस ऑन डबल क्लिक ऑन दिस कैलकुलेट बटन, इट विल एग्जीक्यूट कैलकुलेट डॉट जेएसपी, इट विल एग्जीक्यूट द एक्शन टैग एंड दिस एक्शन टैग हैज कैलकुलेटर डॉट जेएसपी. और ये कैलकुलेटर डॉट जेएसपी को रन कराएगा. और कैलकुलेटर डॉट जेएसपी से पहले हमको यहाँ पे वी हैव टू राइट हियर द पाथ ऑफ द जेएसपी फाइल. ये फाइल कहाँ रखी है वो लोकेशन बतानी पड़ेगी. अब पर इस केस में हमने यहाँ पे पाथ नहीं दिया हुआ, तो इसका मतलब सेम सिस्टम में ही है, लोकल होस्ट में है, तो डायरेक्ट हम उसको लोकल होस्ट में रन करा रहे हैं. इफ इट इज कैप्ट इन अनदर सर्वर और एनी अनदर रिमोट लोकेशन, देन वी हैव टू राइट द नेम ऑफ दैट लोकेशन इन फ्रंट ऑफ दिस कैलकुलेटर डॉट जे एस पी. एंड मैथड गेट, वी हैव ऑल्सो रिटन हियर मैथड गेट. गेट मैथड का मतलब यह है कि यहाँ पे दो मेथड होती हैं, वन इज गेट एंड अनदर मेथड इज पोस्ट. सो पोस्ट इज मोर सिक्योर्ड एंड रादर देन गेट मेथड. सो गेट विल एग्जीक्यूट द गेट फंक्शन ऑफ द सर्वर. तो अगर सर्वलेट में पढ़ेंगे तो वहाँ पे हम गेट और डू गेट एंड डू पोस्ट फंक्शन होता है. तो जेएसपी में अकॉर्डिंगली हिडन गेट को हम यहाँ पे रन कराते हैं और कभी कभी हम इसमें पोस्ट भी लिखते हैं. पोस्ट इज मोर सिक्योर देन गेट. तो ये दिस गेट विल रिप्रेजेंट द फंक्शन ऑफ सर्वर. तो ये सीधे सर्वर के फंक्शन को रिप्रेजेंट करेगा. तो यहाँ पे हम कैलकुलेटर डॉट जेएसपी में पहुँच गए. तो एज वी प्रेस ऑन कैलकुलेट बटन, इट विल एग्जीक्यूट कैलकुलेटर डॉट जेएसपी. तो सीधे कैलकुलेटर डॉट जेएसपी को एग्जीक्यूट करेगा और कैलकुलेटर डॉट जेएसपी इज हियर इन सर्वर. सो जैसे हम यहाँ पे लिखेंगे, वी हैव टू राइट दिस ऑल्सो http://localhost8080 example/gsp/calculator.jsp. ये हमको यहाँ पे लिखना पड़ेगा, यहाँ पे लिखा नहीं है. तो वी हैव टू राइट दिस पाथ ओवर हियर.
http://localhost8080/example/jsp/calculator.jsp. सो एज विल राइट दिस प्रोग्राम, तो ये प्रोग्राम हमारा यहाँ पर रन होकर के हमको आउटपुट दे रहा है. नाउ सी द calculator.jsp. मतलब आप दो प्रोग्राम है, एक प्रोग्राम तो ये है फर्स्ट जेएसपी प्रोग्राम एंड वी हैव अनदर जेएसपी प्रोग्राम दैट इज calculator.jsp विच इज स्टोर्ड ऑन सर्वर. अगर आप सेम सिस्टम में वर्क कर रहे हैं तो लोकल होस्ट में वर्क कर रहे हैं तो ये जेएसपी में रखा होगा. ये हमको देखना पड़ेगा कि जेएसपी में किस पोजिशन पर रखा हुआ है. वेब ऐप जनरली वेब एप्स के अंदर इसको हम रखते हैं. सो यू कैन सी हियर नोटिस ऑन दीज टू लाइन. ये लाइन जब सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है. ऊपर वाले कोड को भी छोड़ दीजिए. तो सी इन दिस कोड परसेंटेज इक्वल साइन इंटीजर डॉट पार्स इंट रिक्वेस्ट डॉट गेट पैरामीटर. ये लाइन जो है रिक्वेस्ट डॉट गेट पैरामीटर और ब्रैकेट में दिया हुआ है वैल्यू वन. तो यू हैव टू सी दिस लाइन. मैं इसको आई एम अंडरलाइनिंग दिस लाइन. और ये जो लाइन है इसमें भी केवल इतने पोर्शन को समझिए. ये पार्स इंट तो इसको इंटीजर में कन्वर्ट कर देगा. इसको अगर हम हटा दें तो सी दिस पोर्शन ओनली दिस पोर्शन रिक्वेस्ट डॉट गेट पैरामीटर वैल्यू वन एंड रिक्वेस्ट डॉट गेट पैरामीटर वैल्यू टू. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट दैट वी हैव रिटन हियर रिक्वेस्ट डॉट गेट पैरामीटर वैल्यू वन रिक्वेस्ट डॉट गेट पैरामीटर वैल्यू टू. वैल्यू वन this is value 1, this is value 2. The name of this text box is value 1 and the name of this second text box is value 2. So request.get parameter will access the value of first text box value 1 and request.get parameter, another request.get parameter will receive the value of value 2. टेक्स बॉक्स. तो ये पहले टेक्स्ट बॉक्स का नाम वैल्यू वन है, दूसरे टेक्स्ट बॉक्स का नाम वैल्यू टू है. तो रिक्वेस्ट डॉट गेट पैरामीटर की हेल्प से हम इसको इसकी वैल्यू को हम ले लेंगे यहाँ से. तो ये हमने वैल्यू दी हुई है. जैसे ही कैलकुलेटर बटन पे हम क्लिक करते हैं तो हमारा एक्शन परफॉर्म होता है, कैलकुलेटर और जेएसपी रन होता है और यहाँ पे ये दो स्टेटमेंट रन होते हैं value 1 or value 2. Now that value of tax 1 will be in the form of tax and dono ki value jo hai wo tax form basic nature because they are tax box so their basic nature will be tax. So we have to convert them into integer. So integer dot percent and again we are writing here integer dot percent. Jab hum inki value ko access karenge to isko convert kar denge integer dot percent mein aur isko humne plus kar diya. So ye plus ho karke dono ka प्लस रिटर्न होगा, दोनों का सम रिटर्न होगा. सो वी हैव रिटर्न वैल्यू वन में हमने यहाँ पे वन दिया है और वैल्यू टू में भी वन दिया हुआ है. तो यहाँ पे हमारा वन प्लस वन टू, इट विल डिस्प्ले टू. द मैसेज एच टू में मैसेज क्या है, द सम ऑफ टू नंबर इज टू. तो ये सर्वर पे रखे हुए प्रोग्राम को इसने रन कराया. एंड दिस इज द मैसेज, सिंपल मैसेज. यहाँ पे हमने दिस इज कमेंड लाइन ए simpler example of 1 plus 1 equals to 2, 1 plus 1 equals to 1 plus 1 2, ये message ये display कर दिया है ऐसे. फिर ये आपका command line है, again simple calculator, this is command line and these are two lines are very important. I have mentioned them in red color. तो red color मैंने इन दोनों को दिया हुआ है. तो this is JSP portion. तो इन दिस प्रोग्राम वी हैव रिटन ओनली हियर कैलकुलेटर. ऐसा इसलिए किया हुआ है क्योंकि ये जो फर्स्ट प्रोग्राम है ये भी जेएसपी में है और सेकंड प्रोग्राम इज आल्सो इन जेएसपी एंड बोथ द प्रोग्राम आर प्लेस्ड इनसाइड टॉमकैट, अपाचे टॉमकैट में अगर हम प्रोग्रामिंग कर रहे हैं देन द बोथ प्रोग्राम विल बी अंडर वेब एप्स डायरेक्टरी के अंदर होंगे. तो हम यहाँ पे पाथ नहीं भी लिखें तो भी प्रोग्राम रन होगा. बट if our program is in two different systems then we have to write the address of the second system. अब ये प्रोग्राम तो पहले सिस्टम में है और ये प्रोग्राम दूसरे सिस्टम में है जो सर्वर है मान के चलिए. तो we have to mention here the address of that server. तो हमको बताना पड़ेगा कि जब हम calculate button पे क्लिक करेंगे तो पहले उस एड्रेस पे जाएगा और वहाँ रखे हुए एड्रेस देन पोर्ट नंबर एंड देन नेम ऑफ जेएसपी प्रोग्राम देन इट विल एग्जीक्यूट दिस जेएसपी प्रोग्राम और उसको रन करेगा. रन करने के बाद इट विल डिस्प्ले इन आवर सिस्टम. वहाँ उस सिस्टम पे नहीं रन करेगा, उस सिस्टम पे रन करेगा पर आउटपुट वहाँ शो नहीं करेगा. इट विल शो द आउटपुट इन आवर सिस्टम.
हमारे सिस्टम पे, जैसे हम मोबाइल पे अगर हम कुछ कर रहे हैं, मोबाइल पे हम किसी एग्जाम फॉर्म को फिल कर रहे हैं, तो मोबाइल पे ही फिल करते हैं और उसके बाद जब वो फिल हो जाता है, जब उसका डेटा जब सबमिट करते हैं, तो वापस हमको जो आउटपुट है हमारा, जो अगर एडमिट कार्ड बन के आ रहा है, वो भी हमारे मोबाइल पे ही शो होगा, क्योंकि सारे ऑपरेशन हमारे क्लाइंट एंड पे होते हैं, सारे ऑपरेशन परफॉर्म क्लाइंट एंड में होते हैं, सो क्लाइंट एंड में होते हैं, जबकि परफॉर्म वो सर्वर पे हो रहे हैं, तो क्लाइंट ने जो प्रोग्राम दिया उसको सर्वर पे परफॉर्म करके इस पे आ गया। सो फाइनली दिस इज वेरी इंटरेस्टिंग प्रोग्राम, सो यू हैव टू प्रैक्टिस दिस प्रोग्राम एंड बिकॉज दिस इज द मेन थिंग वेयर वी आर इम्प्लीमेंटिंग क्लाइंट सर्वर क्लाइंट एंड कनेक्टिंग बिटवीन कनेक्शन वी आर क्रिएटिंग कनेक्शन बिटवीन क्लाइंट एंड सर्वर सो वी हैव टू वेरीफाई दैट आवर सर्वर इज कनेक्टेड आवर सिस्टम और नॉट, तो ये पहले हमको वेरीफाई करना पड़ेगा, देन वी हैव टू स्टार्ट दिस प्रोग्राम। तो थैंक यू वेरी मच एंड नेक्स्ट क्लास आई विल एक्सप्लेन यू सम अदर प्रोग्राम्स ऑफ JSP.NET एंड आई विल डू सम प्रैक्टिस अबाउट दिस क्लाइंट सर्वर कनेक्टिविटी। सो थैंक यू वेरी मच।